गुरु वशिष्ठ का आज तिलक करके जाएंगे, रामदास आगे जाएंगे और भौतिक जगत में परम पुरुष स्वामी श्री सदानंद जी महाराज आगमन हो रहा है। सीताराम जय सीताराम, सीताराम जय सीताराम, पूज्य गुरुदेव महाराज के स्वागत में परम पूज्यनी राधास्मणी परम वंदनीय बाल योगी श्री सदानंद महाराज जी हमारे बीच पधार रहे हैं। सभी लोग अपने आसन पे खड़े होकर महाराज जी का स्वागत करेंगे। आप सब हम सभी के बीच में परम पूज्यनी प्रातःस्मरणीय परम वंदनीय बाल योगी संत श्री सदानंद महाराज जी पधारे हैं। आप सभी चाहूंगा जोरदार ताली बजाकर स्वागत कीजिए परम पूज्यनी महाराज श्री का। सभी लोग अपना स्थान ग्रहण कर ले। बोले गुरुदेव भगवान की जय हो। हमारे और आपके बीच में परम पूज्य